दोस्तों आज से चीज भवन का फ्लाईओवर चालू हो रहा है। आज उद्घाटन है इस फ्लाईओवर का और बहुत ही खूबसूरत इसको लाइटिंग लगाई गई है। पूरे इसके लाइट जो है एलईडी लगाई गई है और काफ़ी अट्रैक्टिव जो है एंट्री नागपुर की ज़बरदस्त दिख रही है इसमें। और इसका लाइव पॉसिबल हुआ तो मैं ज़रूर लेने की कोशिश करूँगा। आज यूट्यूब पे देखने को मिलेगा, कोशिश करेंगे हम। पुराना वीडियो अगर आप देखना चाहते हो तो इसका कंप्लीट वीडियो भी डाला हुआ है, आप वो भी देख सकते हो। आई बटन पे ऊपर में दिख रहा है। Thank you.